सोचो क्या कोई पक्षी हड्डी खा सकता है? अरे मैं कुत्ते की बात नहीं करूंगा, वैसे भी वो पक्षी तो है नहीं और वो हड्डी खाता नहीं है, हड्डी चबाता है। बट ये है सिनिरियस वल्चर बर्ड जो किसी भी हड्डी को खड़े ही खाता है, क्योंकि इसके पेट में जो एसिड है वो इतना जहरीला है कि हड्डी क्या बैक्टीरिया भी 2 सेकंड के अंदर ही इसके पेट से गायब हो जाएंगी। ये 90% तो हड्डी खाते हैं, लेकिन जब हड्डी नहीं मिलता है तब जाकर कहीं ये सली गली लाश को खाते हैं। वरना कोई सी भी हड्डी हो और कितनी भी स्ट्रांग क्यों ना हो, ये सभी को एकदम पुपली की तरह खा जाते हैं। अब वो पक्षी हड्डी को खा सकता है तो तुम तो एक बटन दबा ही सकते हो। चलो सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर मुझे सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही फैक्ट्स जानने के लिए।